अस्सलाम वालेकुम। जब आप पेंट वगैरह काम करवाते हैं, ये देखें इनके जो दर्जों में अच्छी तरह प्रोटीन भरें और अच्छी तरह करें। ये आम तौर पर ये लोग कटिंग सही नहीं करते इसकी। जैसे आप कटाई कर रहे हैं तो चेक करें इनके दर्जों में, ये होता है मुश्किल में, ये जान छाने के लोग करते हैं। आप इनसे कहें कि अच्छी तरह करें। ये देखें कटाई कर रहे हैं, और जो भी सुराख हों इसके अंदर, जो भी सुराख हों, ये एल्फी का, अच्छी एल्फी का इस्तेमाल आदमी करे, क्योंकि ये आपके लिए फ़ायदेमंद है। इससे 10 साल वैसे गुजर जाते हैं, कोई किसी किस्म का मसला नहीं होता।